हेलो दोस्तों। आज हम लोग ऑडियो से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आता है तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। यदि आप इस सर्किट को अच्छी तरह समझ लिए तो ऑडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आप आसानी से बना सकेंगे। यदि आप और भी डिटेल समझना चाहते हैं तो आप मल्टीकोर मोबाइल की पाठशाला ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आप जो सिग्नल ऑडियो या कोई भी सिग्नल डिस्प्ले पर देते हैं तो वो सीपीयू को सीधा जाता है। ये जो सीपीयू है, ये सीपीयू यहां से उस सिग्नल को निकालकर सीधा पावर आईसी को देता है। ये पावर आईसी में दो सिग्नल, यहां से पॉजिटिव और नेगेटिव ऑडियो सिग्नल यहां से निकलता है और निकल करके सीधा इन दो इसके सर्किट पर लगे 0 ओम के रेजिस्टेंस को जाता है। यहां से होते हुए दो आगे फिल्टर कैपेसिटर होता है और वहां से होते हुए आगे दो रेजिस्टेंस जो 3 किलो ओम से लगभग 5 किलो ओम तक का होता है उसको जाता है और वहां से सीधा ऑडियो आईसी को आ जाता है। ऑडियो आईसी इस सिग्नल को प्रोसेस करता है, लेकिन यहां से यहां तक पहुंचने में ये ऑडियो सिग्नल काफी कमजोर हो चुका होता है। अब ये जो सिग्नल कमजोर हुआ है, उस सिग्नल को ये बूस्ट करने के लिए ना कहीं से सिग्नल प्राप्त करता है। मतलब इसको पावर चाहिए। ये पावर आपके आजकल के नए एंड्रॉयड सेट में लगे BQ आईसी जो पावर चार्जिंग आईसी कहलाता है और जो VPH पावर सप्लाई बनाकर देता है, वो इसको 3.7 से लेकर के 4.2 तक वोल्टेज बनाकर इस ऑडियो आईसी को सीधा देता है, जिससे वो सिग्नल को बूस्ट करता है और बूस्ट करके आगे भेजने का काम करता है। देखिए, अब यहां से इन सिग्नल्स को बूस्ट करने के बाद ये आगे दो क्वाइल्स लगे होते हैं जो इन क्वाइल के माध्यम से सिग्नल को निकालकर आगे लगे दो कैपेसिटर के पास भेजता है और ये कैपेसिटर से होते हुए ये कनेक्टर जो मेन बोर्ड पर लगा होता है उस कनेक्टर पर आता है, जिसे हम लोग B2B कनेक्टर के नाम से भी जानते हैं। और ये कनेक्टर होते हुए नीचे जो आपका सब बोर्ड का कनेक्टर लगा होता है जो इन दोनों के बीच में एक इंटरफेस केबल के माध्यम से जुड़ा रहता है, उस कनेक्टर पर यानी B2B कनेक्टर ये सब बोर्ड के कनेक्टर पर आता है और यहां से सिग्नल निकलकर इन दो क्वाइल्स पर आते हैं और क्वाइल से होते हुए दो कैपेसिटर से कैपेसिटर पर आते हैं और यहां से निकलते हुए आगे लगे दो टीवीएस डायोड हैं, वहां पर पहुंचते हैं और वहां से इन दो टिप्स पर जो ऑडियो टिप्स है उन ऑडियो टिप्स पर पहुंचता है। अब देखो, जब आपके पास कोई प्रॉब्लम ऑडियो से रिलेटेड आता है तो आप सबसे पहले स्पीकर को चेंज करते हैं या स्पीकर चेक करते हैं। अगर वो चेंज करने से भी नहीं आ रहा है या आवाज कम आ रहा है तो आप क्या करेंगे, इस सर्किट से मतलब इस टिप्स पर जो सिग्नल जहां से आ रहा है यानी इसके पीछे वाले सर्किट जो भी देखे जैसे टीवीएस डायोड, कैपेसिटर, कॉइल, B2B कनेक्टर, CPU, पावर आईसी, ये BQ आईसी, ऑडियो आईसी, ये सब के सर्किट से रिलेटेड ये जो ऑडियो आईसी है या उससे रिलेटेड जो कॉइल्स हैं, ये सारे सर्किट के ट्रैक को हम लोग चेक करते हैं। यानी इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, कोल्ड टेस्ट करना होगा। कोल्ड टेस्ट करने के लिए आपको मल्टीमीटर को बीप रेंज में सेलेक्ट करना होगा और यहाँ पे जो दो प्रॉप पॉजिटिव और नेगेटिव मिलता है तो उसमें ना पॉजिटिव प्रॉप को किसी ग्राउंड से यानी पीसीबी का जो भी ग्राउंड होगा उस ग्राउंड से टच कर दें और जो नेगेटिव प्रॉप है उसको ये स्पीकर टिप्स का जो दो पॉइंट है इन दोनों पर टच करें। यहां पर आपको 250 से 650 या 700 तक आपको लो रेजिस्टेंस मिलना चाहिए, जिसको हम लोग GR बोलते हैं। अगर ये रीडिंग मिलता है, रीडिंग मिल रहा है तो इसका मतलब यहां से लेकर के ये कैपेसिटर, कॉइल, B2B कनेक्टर, कैपेसिटर, ऑडियो यहां से ये जो पावर आईसी है, CPU है, ऑडियो तक सारा ट्रैक कंपोनेंट हमारा ओके हो सकता है।
100% तो नहीं बोला जा सकता। जैसे कि मान लो ऑडियो आईसी है, ऑडियो आईसी से जो सर्किट से रिलेटेड है, जैसे यहाँ पे मान लो सीपीयू से जो मिल रहा था हमको ईएन सिग्नल, वो 1.8 वोल्ट का होता है। पहले आप इसको चेक करो कि यहाँ पे हमको 1.8 वोल्ट का ईएन सिग्नल मिल रहा है कि नहीं। अगर मिलेगा तभी ऑडियो आईसी काम करेगा और उस टिप्स पर इस सिग्नल को भेजेगा। अगर ये सिग्नल नहीं मिलेगा तो ये ऑडियो आईसी सिग्नल को आगे नहीं भेजेगा, यानी यहाँ सीपीयू के सर्किट से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकता है। अब यहां पर हम लोग देखते हैं कि इस टिप्स में अगर हमको यहां से क्या शॉर्टिंग दिखा रहा है क्या। अगर शॉर्टिंग दिखाएगा तो ग्राउंड पे रखेंगे, अगर शॉर्टिंग दिखाएगा तो इसके सर्किट से रिलेटेड जितने भी कंपोनेंट्स जो पैरेलल में लगे हुए हैं उन्हें चेक करते हैं। अगर पैरेलल में जैसे ये कैपेसिटर है जहां पर स्टिप्स पर सिग्नल आ रहा था, यह टीवीएस डायोड है, ये डायोड कैपेसिटर्स या इसके सर्किट में कोई भी जो पैरेलल में लगा है खराब हो सकता है। अगर खराब होगा तो इस टिप्स पर शॉर्टिंग दिखाएगा। ये कैपेसिटर हो या फिर आपका ये मान लो अगर ये सीरीज में अगर ये कंपोनेंट है, अगर यहां पर मान लो एक तरह से कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, अगर शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है इसका मतलब है या यहाँ पे कोई जीआर नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब अभी जो हम लोग के पास सीरीज में कंपोनेंट्स लगे जैसे ये कॉइल, अब ये कॉइल को देखेंगे यानी जो सीरीज में लगा है बी टू बी कनेक्टर्स को भी देखेंगे, वो आगे जो उसके ये ऑडियो के पास जो कॉइल्स लगे हैं उनको देखेंगे, या उसके आगे जो रेजिस्टेंस वगैरह लगे हुए हैं उनको देखेंगे। तो अगर हमारा कोई बीप नहीं आ रहा है और वहां पे हमको कोई जीआर भी नहीं मिल रहा है, तो जो सीरीज में लगे कंपोनेंट्स है उन्हें ही चेक करना है। शायद यहां से आपका प्रॉब्लम 90% तो सॉल्व हो जाएगा, इस बात की गारंटी देते हैं। दोस्तों, इस सर्किट्स के माध्यम से हमने आपको यह समझाने का प्रयास किया कि किसी भी सर्किट के लिए जीआर वैल्यू, शॉर्टिंग, सीरीज, पैरेलल, वोल्टेज, इनपुट आउटपुट कितने महत्वपूर्ण होते हैं। आप इसे विस्तार से यदि और समझना चाहते हैं तो आप मल्टीकोर मोबाइल की पाठशाला को ज्वाइन करें, और अगर आपको अभी तक का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और लाइक करें। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।